Dear friends, now we are in the third lecture of cycloalkanes. Today we will be studying about conformations of cycloalkanes, cyclohexanes particularly. We have seen it in the last lectures that the angle strains we have seen the nomenclatures of cycloalkanes, and then we have seen about the different types of strains that are present in cycloalkanes. And in that we had seen that cyclohexane is the most stable cycloalkanes, and according to Bayer strain theory it should not have existed, but still it exists and it is the most stable cycloalkane. If there is an planarity is there, if a cyclohexane is flat or if it is planar, then the angle internal angle will be 120 degree, which is higher than the normal sp3 hybridized tetrahedral bond angle of carbon. That is 109 degrees 28 minutes or 109.5 degrees. Now 120 degree is higher than this, and so there should be a negative angle strain will be there. If a negative angle strain is there, then this molecule should not have existed. Also there will be torsional strain will be there. Because of its flatness, the hydrogens will be oriented parallel to each other on the adjacent carbon atoms, and hence it will be eclipsed. The conformation will be eclipsed conformation in the Newman projection, and so as it is eclipsed conformation, its energy will be raised, and this we call it as a torsional strain. So this we had seen it in the previous lecture, and due to this strains, that is particularly the angle strain and torsional strains, the cyclohexane forms a puckered structure or a puckered conformation rather than a flat conformation. Instead of having a flat conformation, it is having a puckered conformation, where it is which makes it more stable than any possible other conformations. So this being a puckered structure, it attains various different types of conformations are possible for cyclohexane. In 1890, Chaché suggested that cyclohexane exists in a folded form rather than a flat or a planar form. It will be existing in a folded form or a puckered form, where all six carbon atoms do not lie in one single plane. And based on this, there are four distinct conformations are possible for cyclohexane. One is a chair form, where it seems to be like a chair. These are the leg rests, this is our back rest, and here we can sit. So this is a like a chair form. There are two different chair forms are there. This is one, the other one is here. The leg rest will be on the right hand side and head rest on the left hand side. In this case it is the opposite. So there are chair conformations are there. Then there is a boat conformation, where the two sides will be flipped on upside and the rest four carbon atoms will be on the same plane. So this will be depicting like a boat, so we call it as a boat conformation. Then there we have a twist boat conformation or a skew boat conformation, and a half chair conformation, where five atoms lies in the same plane and sixth one is up. So it will be a half chair type of a conformation. So there are four distinct type of conformations are possible for cyclohexane. Hum ek ek karke in conformations ko dekhenge. Sabse pehle chair conformation or chair form of the cyclohexane. Is chair form of cyclohexane mein kya hota hai? It is not a planar. So this is a कार्बन स्केलेटन फॉर साइक्लोहेक्सेन. यहाँ पे छह कार्बन एटम्स हैं. इफ वी डिपिक्ट इट प्रॉपर, इफ वी लुक एट प्रॉपरली, वी कैन सी दैट दिस पर्टिकुलर कार्बन एटम, दिस कार्बन एटम एंड दिस कार्बन एटम आर पॉइंटिंग अपवर्ड फ्रॉम द जनरल प्लेन ऑफ द साइक्लोहेक्सेन. जो अगर हम ये साइक्लोहेक्सेन का जनरल प्लेन निकाले, तो ये तीन कार्बन एटम्स अप की तरफ है और ये तीन कार्बन एटम्स आर पॉइंटिंग डाउनवर्ड. सो दीज थ्री कार्बन एटम्स, इफ वी पुट इट एज ए हॉलो सर्कल्स, तो ये तीन कार्बन एटम्स जो हॉलो सर्कल्स है वो डिपिक्ट डाउनवर्ड डायरेक्शंस में है, और ये जो तीन है दिस थ्री आर पॉइंटिंग अपवर्ड. सो देयर वी हैव दिस थ्री आर पॉइंटिंग अपवर्ड डायरेक्शंस व्हाइल दिस थ्री आर पॉइंटिंग डाउनवर्ड डायरेक्शंस. सो हमारे पास टोटल छह कार्बन्स में तीन अलग अलग सेट है, दो सेट्स है जिसमें तीन अलग अलग कार्बन एटम्स हैं, तीन डाउन की तरफ है और तीन अप की तरफ में है. लेकिन यहाँ पर जब भी हम हाइड्रोजन्स निकालते हैं इनके, तो इनके हाइड्रोजन्स इस तरह से अटैच्ड होते हैं कि अगर हम इस तरह से देखें
इस मॉलिक्यूल को अगर हम इधर से अगर हम देखते हैं थ्रू अ न्यूमन प्रोजेक्शन देन वी कैन सी दैट दिस हाइड्रोजन इज अप दिस हाइड्रोजन इज डाउनवर्ड हियर दिस हाइड्रोजन इज अप एंड दिस हाइड्रोजन इज डाउनवर्ड सो इफ वी सी इट फ्रॉम हियर वी कैन सी दैट दिस इज आवर फ्रंट कार्बन दिस इज आवर बैक कार्बन सो अगर हम यहाँ पे उसका न्यूमन प्रोजेक्शन निकाले सो फ्रंट कार्बन में हमारे पास ये डाउनवर्ड हाइड्रोजन है एक यहाँ पे अप हाइड्रोजन है सो वी हैव अप हाइड्रोजन हियर वी हैव अ डाउनवर्ड हाइड्रोजन और इस तरफ में एक कार्बन है जो अप की तरफ में है सो ये हमारा ऊपर की तरफ में कार्बन एटम पीछे का अगर कार्बन हम देखें यहाँ पर तो ये पीछे के कार्बन में ये डाउन की तरफ में हाइड्रोजन है सो यहाँ पर एक हमारा हाइड्रोजन है एग्जैक्टली नॉट डाउन बट थोड़ा सा टिल्टेड डाउन ऊपर की तरफ में पॉइंटिंग हमारा हाइड्रोजन है यहाँ पे ऊपर में हमारा एक हाइड्रोजन है और ये बॉन्ड जो है ये कार्बन इस कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है लेकिन डाउनवर्ड डायरेक्शन में सो यहाँ पे अब हमारा बॉन्ड आएगा ये कार्बन का बॉन्ड सो ये अगर हम पिक्चर देखें तो दिस पिक्चर इज वेरी मच सिमिलर टू अ स्टैगर्ड कन्फर्मेशन ऑफ इथेन और ब्यूटेन दैट वी हैव सीन इट वेयर ये दो हमारे मिथिल ग्रुप्स हो सकते हैं चार हाइड्रोजन सो दिस इज ओवर अ स्टैगर्ड कन्फर्मेशन टाइप ऑफ अ थिंग अगर ये हमारे हाइड्रोजन अगर हम देखें तो दिस इज स्टैगर्ड कन्फर्मेशन ऑफ इथेन सो दिस चेयर कन्फर्मेशन इज वेरी मच सिमिलर टू अ स्टैगर्ड कन्फर्मेशन यहाँ पे सारे के सारे हाइड्रोजन हमारे स्टैगर्ड है और इसकी वजह से इसका एनर्जी कम हो जाता है दिस इज नॉट इन एक्लिप्स फॉर्म बट इट इज इन ए मोर स्टेबल स्टैगर्ड कन्फर्मेशन सो चेयर फॉर्म इज स्टेबल बिकॉज इट एलिमिनेट्स द एंगल स्ट्रेन क्योंकि यहाँ पर हमारा जो एंगल है वो 109 degrees 28 minutes या 109 degrees 0.5 minutes 0.5 degrees है 109.5 degrees है जो कि एक नॉर्मल sp3 tetrahedral एंगल है और उसके टॉर्शनल स्ट्रेन भी एलिमिनेट हो जाता है बिकॉज ऑल हाइड्रोजन्स आर स्टैगर्ड टू ईच अदर सो जो दो प्रॉब्लम्स आ रहे थे हमारे फॉर दिस प्लेनर स्ट्रक्चर में यहाँ पे एक एंगल स्ट्रेन था और दूसरा टॉर्शनल स्ट्रेन था ये दोनों ही यहाँ पे चेयर कन्फर्मेशन में नहीं है या एलिमिनेटेड है हमारा बॉन्ड एंगल 109.5 डिग्रीज है और टॉर्शनल स्ट्रेन भी एलिमिनेटेड है बिकॉज ऑफ स्टैगर्ड कन्फर्मेशन सो दीज टू स्ट्रेन्स दैट वेयर प्रेजेंट इन प्लेनर साइक्लोहेक्सेन हैव बीन एलिमिनेटेड इफ वी आर फॉर्मिंग इट अ चेयर फॉर्म सो दैट मेक्स इट मोर स्टेबल दैन अ साइक्लोपेंटेन रिंग और साइक्लोब्यूटेन और साइक्लोप्रोपेन एंड दैट इज वाई दिस इज द मोस्ट स्टेबल कन्फर्मेशन ऑफ साइक्लोहेक्सेन और अ साइक्लो alkanes when we look more precisely over the cyclohexane chair form to wahan pe hame do type ke bonds milte hain agar hum yahan par dekhe to ye jo hydrogen hai ye pointing upward hai ye hydrogen hai jo pointing down but exactly not down as this one but it is pointing slightly tilted down ye jo hydrogen hai ye pointing upward but it is a tilted up not like this one so ye hamare jo do hydrogens hai ye do hydrogens ko hum bolte hain this hydrogen and this hydrogen this we call it as a equatorial hydrogens equatorial position and ye aur ye jo hydrogens hain ye dono pointing upward or downward hai exact up and down hai so this we call it as axial hydrogens or axial positions so yahan pe hamare do bonds hote hain chair form mein ek hota hai axial bonds aur dusra hota hai equatorial bonds एक्सियल हमारे 6 बॉन्ड्स होते हैं और इक्वेटोरियल भी हमारे 6 बॉन्ड्स होते हैं टोटल साइक्लोहेक्सेन का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है C6H12 सो C6H12 6 कार्बन एटम और 12 हाइड्रोजन एटम्स है इस 12 में से 6 हाइड्रोजन एटम्स आर एक्सियल व्हाइल अदर 6 आर इक्वेटोरियल सो 6 आर एक्सियल एंड 6 आर इक्वेटोरियल सो दिस एक्सियल में भी अगर हम देखें तो तीन जो है वो ऊपर की तरफ पॉइंट करते हैं और तीन नीचे की तरफ पॉइंट करते हैं यहाँ पे अगर हम नंबरिंग करें तो 1, 3 और 5 के जो है वो कार्बन एटम्स के जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं वो ऊपर की तरफ में पॉइंट कर रहे हैं और 2, 4 और 6 के जो है वो नीचे की तरफ में पॉइंट कर रहे हैं मीन्स अल्टरनेटली इट इज पॉइंटिंग अप एंड डाउन अप एंड डाउन की वजह से यहाँ पे जो होता है वो उनका कन्फर्मेशन भी ठीक होता है एंड प्लस हाइड्रोजन आर far away from each other when they are on the adjacent or neighboring carbon atoms.
ये हाइड्रोजन इस हाइड्रोजन से अपोजिट डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है. सो दीज आर फार अवे फ्रॉम ईच अदर. सो इनका स्टेरिक हिंड्रेंस भी नहीं आता है. वैंडरवॉल्स स्ट्रेन या स्टेरिक स्ट्रेन भी यहाँ पे नहीं आता है. ऑल्सो इफ यू सी दैट दिस कार्बन एटम दैट इज फिफ्थ कार्बन एटम, थर्ड कार्बन एटम एंड फर्स्ट कार्बन एटम, दीज थ्री कार्बन एटम्स आर पॉइंटिंग अपवर्ड फ्रॉम द जनरल प्लेन ऑफ साइक्लोहेक्सेन. वैसे ये जो टू फोर एंड सिक्स कार्बन एटम्स हैं दीज आर पॉइंटिंग डाउनवर्ड. सो जो पॉइंट डाउनवर्ड कर रहे हैं उनके हाइड्रोएक्सियल बॉन्ड्स भी डाउनवर्ड, और जो कार्बन एटम्स अपवर्ड डायरेक्शन में है उनके एक्सियल बॉन्ड्स भी अपवर्ड. सो दोज कार्बन्स विच आर अपवर्ड फ्रॉम द जनरल प्लेन ऑफ साइक्लोहेक्सेन उनके एक्सियल बॉन्ड्स ऊपर की तरफ होते हैं, और जो कार्बन एटम्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में होते हैं उनके एक्सियल बॉन्ड भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में होते हैं. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी आर ट्राइंग टू ड्रॉ अ साइक्लोहेक्सेन कन्फर्मेशन इन चेयर फॉर्म. दूसरा होता है इक्वेटोरियल. इक्वेटोरियल में क्या होता है कि देर आर सिक्स इक्वेटोरियल बॉन्ड्स. इसमें अल्टरनेटली अप एंड डाउन होता है, लेकिन टिल्टेड अप एंड टिल्टेड डाउन. इट इज नॉट एग्जैक्टली अप लाइक एक्सियल बॉन्ड और एग्जैक्टली डाउन, बट इट इज ए अपवर्ड डायरेक्शन एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन होता है यहाँ पे. इट इज नॉट अप एंड डाउन बट अपवर्ड एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन. जैसे कि यहाँ पे नंबर वन पे ये डाउनवर्ड डायरेक्शन है, और जब हम ड्रॉ करते हैं इनका कन्फर्मेशन, इनका जो बॉन्ड का एंगल या डायरेक्शन जब हम ड्रॉ करते हैं, तो ये जो साइक्लोहेक्सेन का बॉन्ड है, देर आर सिक्स बॉन्ड्स इन दिस साइक्लोहेक्सेन में कार्बन कार्बन बॉन्ड्स. तो अल्टरनेट बॉन्ड को हमको देखना है, दैट विल बी पैरेलल टू दिस सी एच बॉन्ड. मीन्स इफ वी आर ड्रॉइंग इट अ सी एच बॉन्ड फ्रॉम फर्स्ट कार्बन, तो कार्बन कार्बन फर्स्ट और सेकेंड का कार्बन बॉन्ड छोड़ दो, सेकेंड और थर्ड का जो कार्बन बॉन्ड है दिस कार्बन बॉन्ड एंड दिस विल बी पैरेलल टू ईच अदर. सिमिलरली अगर हम इसका डायरेक्शन देख रहे हैं, सेकेंड का डायरेक्शन देख रहे हैं, तो थ्री एंड फोर का जो डायरेक्शन है दैट एंड दिस विल बी पैरेलल टू ईच अदर. अगर हम थ्री सी थ्री एच का जो बॉन्ड है उसका इक्वेटोरियल बॉन्ड देखेंगे, तो ये जो डायरेक्शन है ये और ये दोनों पैरेलल होने चाहिए. सो इट इज जस्ट थर्ड कार्बन, दिस इफ यू आर टेकिंग दिस एज अ फर्स्ट, दिस सेकेंड एंड दिस थर्ड, सो वन एंड थ्री आर पैरेलल टू ईच अदर. यहाँ पे वन एंड थ्री आर पैरेलल टू ईच अदर, सी एच एंड सी सी बॉन्ड्स. सी एच बॉन्ड और उसका थर्ड जो सी सी बॉन्ड होगा वो उसके साथ पैरेलल होगा. सो हम यहाँ पर डायरेक्शन एग्जैक्टली मैच कर सकते हैं कि इसका कौन सी टाइप का डायरेक्शन होगा. इफ यू कैन सी दिस इन अ कलर्ड फॉर्म, देन ये जो ब्लैक कलर बॉल्स है दीज आर ऑल आवर साइक्लोहेक्सेन कार्बन एटम्स. वाइट वाले जो है ये सारे ही हमारे हाइड्रोजन बॉन्ड्स हाइड्रोजन एटम्स हैं विच आर इक्वेटोरियल पोजिशन. ब्लू वाले जो है दीज आर हाइड्रोजन एटम्स विच आर एक्सियल पोजिशन. सो वी हैव इक्वेटोरियल एंड एक्सियल पोजिशन के जो हाइड्रोजन एटम्स हैं वी आर डिपिक्टिंग इन ए वाइट एंड ब्लू बॉन्ड टाइप ऑफ बॉल्स. ड्राइंग स्ट्रक्चर फॉर साइक्लोहेक्सेन, तो जब हम ड्रॉ करते हैं साइक्लोहेक्सेन तो फर्स्ट हमारा स्टेप होता है ये पैरेलल बॉन्ड्स निकालना पे निकाल. अगर हम ये पैरेलल निकालते हैं लाइक फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम ये पैरेलल बॉन्ड्स निकालना है थोड़ा सा टिल्टेड साइड बाय साइड में ऐसे निकालना है, नॉट एग्जैक्टली वन अपो द अदर बट थोड़ा सा ऐसे साइड में निकालना है और थोड़ा डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ में या अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ में, आइदर इन दिस वे और इन दिस वे. सो बोथ वेज इट इज सेम. सो अगर हम इस तरह से निकालते हैं तो दूसरा जो बॉन्ड होगा अगर ये हमारे अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ है, ये दो कार्बन नीचे की तरफ है, तो ये अप है तो इसका आगे वाला कार्बन हमारा डाउन में जाएगा. सो लेट दिस बी अवर नेक्स्ट कार्बन. सो ये दोनों को ऐसे जोड़ दो यहाँ पे. वैसे ही यहाँ पर ऊपर की तरफ आएगा बिकॉज ये दोनों कार्बन नीचे की तरफ में जा रहे हैं. सो ये इस तरह से जोड़ दो, दिस विल बी अवर साइक्लोहेक्सेन कन्फर्मेशन. सो हमने कैसे निकाला, हमने दो बॉन्ड्स पैरेलल निकाले एंड देन वी हैव जस्ट मेड इट लाइक दिस. सो इन दिस व्हेन वी आर ड्रॉइंग द कन्फर्मेशन ऑफ साइक्लोहेक्सेन इन चेयर फॉर्म, तो पहले हमें दो पैरेलल बॉन्ड्स निकालने हैं और फिर उसको जोड़ना है चेयर का जो लेग रेस्ट है उसके साथ और चेयर के हेड रेस्ट के साथ. सो दिस विल बी गिविंग अस ए साइक्लोहेक्सेन का हमारा स्ट्रक्चर मिल जाएगा. सो चेयर फॉर्म में ये हमारा स्ट्रक्चर मिलेगा. ये हमारा स्ट्रक्चर निकालने के बाद में हमें डिपिक्ट करना है कि कौन से तीन कार्बन एटम्स ऊपर की तरफ में है और कौन से तीन कार्बन एटम्स नीचे की तरफ में.
So these three are downward directions, hollow carbon atoms, और ये जो solid circles हैं, these are three upward directions है. So up carbon atoms and down carbon atoms. Third step हमारा होगा जब हम draw करते हैं, तो जो up वाले direction के carbon atoms हैं, उनके hydrogen bonds, axial bonds ऊपर की तरफ. अप वाले के ऊपर की तरफ में और डाउन वाले के नीचे की तरफ में ड्रॉ करने. दिस इज इजियर. अप वाले का ऊपर की तरफ में एंड डाउन वाले का नीचे की तरफ में. इफ यू आर ड्रॉइंग इट समवॉट लाइक दिस, तो ये हमारा अप है, दिस इज अप, बिकॉज इनके बाजू वाला ये डाउन में, ये भी डाउन में, ये भी डाउन. सो दिस इज डाउनवर्ड डायरेक्शन, दिस इज डाउनवर्ड डायरेक्शन, ये हमारा अप है. सो अप वाले का एक्सियल बॉन्ड ऊपर की तरफ में जाएगा, डाउन वाले का एक्सियल बॉन्ड नीचे की तरफ में आएगा. सो ये डाउन है तो नीचे, ये भी नीचे में और ये भी नीचे में. सो वी हैव दीज थ्री हाइड्रोजन डाउनवर्ड डायरेक्शन में एंड दीज थ्री हाइड्रोजन अपवर्ड डायरेक्शन. यहाँ पे जब हम देखेंगे तो दिस इज आवर फर्स्ट कार्बन, दिस इज सेकेंड, दिस इज थर्ड, फोर, फाइव एंड सिक्स कार्बन. सो हमारा ये फर्स्ट कार्बन का हाइड्रोजन ऊपर है, थर्ड कार्बन का हाइड्रोजन ऊपर है. सो ये हमारा जो होता है, ये हाइड्रोजन एटम्स जो होते हैं इनका डिस्टेंस ठीक ठाक होता है, लेकिन अगर हाइड्रोजन की जगह पे दूसरा कुछ हम सब्स्टिट्यूएंट यहाँ पे अगर डालें तो वो इसमें स्टेरिक हिंड्रेंस लाता है. सो दैट वी कॉल इट एज ए 1-3 डायएक्सियल स्टेरिक हिंड्रेंस. यहाँ पे 1-3 पोजिशन पे है ये कार्बन एटम्स, और इनके जो ये ग्रुप्स हैं जिनके बीच में स्टेरिक हिंड्रेंस हो रहा है, ये 1 and 3 कार्बन एटम्स पर जॉइंट है. सो इट इज ए 1-3 और ये बॉन्ड्स जो है हमारे एक्सियल बॉन्ड्स है. सो 1-3 डायएक्सियल, दोनों एक्सियल है. सो 1-3 डायएक्सियल इंटरेक्शन. सो 1-3 डायएक्सियल इंटरेक्शन हमारा स्टेरिक हिंड्रेंस देता है, अगर हम हाइड्रोजन की जगह पे दूसरा कोई सब्स्टिट्यूएंट वहां पे होता है तो. हाइड्रोजन में ये ठीक ठाक होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है. सो दिस इज आवर थर्ड स्टेप. यहाँ पे हम हाइड्रोजन जो ऊपर वाले कार्बन की तरफ में एक्सियल बॉन्ड्स ऊपर में निकालेंगे, नीचे वाले में नीचे की तरफ में निकालेंगे. देन फोर्थ स्टेप में हमें हाइड्रोजन अभी इक्वेटोरियल में लाने हैं. तो इक्वेटोरियल में हम कैसे लाएंगे, अगर ये हमारा डाउनवर्ड डायरेक्शन का कार्बन एटम है तो उसका इक्वेटोरियल बॉन्ड होगा वो ऊपर की तरफ जाएगा, बिकॉज हाइड्रोजन हमारा एक्सियल उसका नीचे की तरफ में गया है, कार्बन एटम डाउनवर्ड है, सो उसका एक्सियल बॉन्ड नीचे की तरफ में गया है, तो इक्वेटोरियल उसका ऊपर की तरफ में आएगा. सो इट विल बी अप. ये अप कैसे होगा, ये इस बॉन्ड को छोड़ करके दूसरे बॉन्ड से पैरेलल होगा, ये बॉन्ड और ये बॉन्ड दोनों पैरेलल होगा, और ये छोड़ करके ये बॉन्ड और ये बॉन्ड दोनों पैरेलल होंगे. सो जब भी हम ड्रॉ करते हैं, सो इफ वी आर ड्रॉइंग इट, से दिस इज आवर साइक्लोहेक्सेन कन्फॉर्मेशन. सो यहाँ पे अगर हम इस पर्टिकुलर कार्बन का हम बॉन्ड निकाल रहे हैं, सो ये हमारा डाउनवर्ड है, सो एक्सियल बॉन्ड यहाँ पे आएगा, और इसका इक्वेटोरियल बॉन्ड ये बॉन्ड को छोड़ करके इस बॉन्ड से पैरेलल होगा, या फिर इस बॉन्ड को छोड़ के इस बॉन्ड से पैरेलल होगा, ये इस तरह से है. सो यहाँ पे भी उसी तरह से. सो दिस इज आवर इक्वेटोरियल बॉन्ड. इस कार्बन के लिए हम क्या करेंगे, ये कार्बन पे ऊपर की तरफ में है तो एक्सियल बॉन्ड हमारा ऊपर जाएगा, और इसका इक्वेटोरियल बॉन्ड जो होगा वो ये बॉन्ड छोड़ करके इसके साथ पैरेलल होगा. इसके साथ पैरेलल मीन्स ये ऐसा है तो यहाँ पर भी ऐसे ही आना चाहिए. सो दिस इज वे. इस बॉन्ड का क्या होगा, ये कार्बन एटम डाउनवर्ड डायरेक्शन में, इसका एक्सियल बॉन्ड डाउन में जाएगा, और इसका इक्वेटोरियल ऊपर की तरफ में होगा, लेकिन वो कैसे होगा, इस बॉन्ड को छोड़ के इस बॉन्ड के पैरेलल में, मींस इसके पैरेलल में, मींस ऐसे होगा, ये हमारा हाइड्रोजन. सो एवरी टाइम वी कैन जस्ट ड्रॉ इट लाइक दिस, सो दैट वी विल हैव दिस 6 इक्वेटोरियल बॉन्ड, जिसमें कि ये 3 ऊपर की तरफ में हो जा रहे हैं, ये 3 हमारे नीचे की तरफ में आ रहे हैं. सो वी हैव 3 हाइड्रोजन्स डाउन पॉइंटिंग डाउनवर्ड एंड 3 हाइड्रोजन्स पॉइंटिंग अपवर्ड इन इक्वेटोरियल. एक्सियल बॉन्ड्स में 3 अप डायरेक्शन में एंड 3 डाउन डायरेक्शन में. सो दिस इज हाउ वी कैन ड्रॉ अ साइक्लोहेक्सेन का चेयर कन्फर्मेशन. सो साइक्लोहेक्सेन का चेयर कन्फर्मेशन वी कैन इजीली ड्रॉ इट इफ वी यूज दीज 4 स्टेप्स. पहले इसके ऑपोजिट के बॉन्ड्स निकाल दो, दैट इज दिस वे ये निकाल दो, फिर बाद में उसको जॉइंट करो ऐसे, एंड हियर ऐसे जॉइंट कर दो, ये आपका चेयर कन्फर्मेशन हो गया उस कार्बन स्केलेटन का. फिर इसमें ऊपर की तरफ में है उनको एक्सियल बॉन्ड्स ऊपर की तरफ में निकालो, नीचे की तरफ के कार्बन के एक्सियल बॉन्ड्स नीचे की तरफ में निकालो,
सो दिस इज आवर एक्सियल बॉन्ड्स हो गए, फिर इसके बाद में इसके इक्वेटोरियल बॉन्ड्स निकालने। तो जिस कार्बन एटम पे एक्सियल बॉन्ड नीचे की तरफ में, उसका इक्वेटोरियल ऊपर होगा उसके एक कार्बन को छोड़ के दूसरे बॉन्ड के पैरेलल में। सो यहाँ पे इस तरह से इधर, यहाँ पर ये इधर होगा, ये इधर आएगा, यहाँ पे इस तरफ में और ये इधर। सो वी हैव अ टोटल ऑफ 12 बॉन्ड्स वी हैव ड्रॉन, 6 इक्वेटोरियल एंड 6 एक्सियल। सो टोटल 12 हमारे हाइड्रोजन यहाँ पे ज्वाइंट हो गए। सो दिस इज आवर चेयर कन्फॉर्मेशन ऑफ साइक्लोहेक्सेन। सो चेयर कन्फॉर्मेशन ऑफ साइक्लोहेक्सेन इज परफेक्टली स्टैगर्ड, सो बॉन्ड अपोजिशन स्ट्रेन इज मिनिमम, हाइड्रोजन एटम्स ऑन एडजेसेंट कार्बन एटम्स हैव इनफ स्पेस फॉर देयर अकोमोडेशन, बिकॉज यहाँ पे ये पॉइंटिंग डाउनवर्ड होता है तो ये पॉइंटिंग अपवर्ड होता है। सो दोनों ही अलग अलग डायरेक्शंस में ऐसे जाते हैं, सो इसकी वजह से इनका जो स्पेस होता है वो अलग अलग स्पेस होता है, सो इजीली अकोमोडेबल है। सम ऑफ वैंडरवॉल्स रेडियस इज 2.5 एंगस्ट्रॉम, एंड हाइड्रोजन का जो डिस्टेंस होता है एक्सियल और इक्वेटोरियल हाइड्रोजन का वो 2.3 होता है। सो इट इज वेरी मच सिमिलर टू द सम ऑफ वैंडरवॉल्स रेडियस। सो देर विल बी स्टेरिक स्ट्रेन विल बी मिनिमम इन अ चेयर कन्फर्मेशन, लेकिन ये जब चेयर कन्फर्मेशन को हम इस तरफ से देखते हैं देन थ्रू दिस वे और थ्रू दिस डायरेक्शन, ये दो तरफ के से अगर हम देखें दैट इज थ्रू दिस 2 एंड 3 बॉन्ड एंड थ्रू 5-6 बॉन्ड, सो हमें यहाँ पे दो साइक्लो न्यूमन प्रोजेक्शन मिलते हैं। ये इसका टोटल न्यूमन प्रोजेक्शन इस तरह से हमें मिलता है, जिसमें कि ये दिस इज अ स्टैगर्ड कन्फर्मेशन फॉर दिस टू कार्बन एटम्स, एंड यहाँ पर भी हमारा स्टैगर्ड कन्फर्मेशन होता है। सो दिस विल बी अवर टोटल न्यूमन कन्फर्मेशन। वेन वी लोकेट एट द कन्फर्मेशन वॉट वी कैन सी ओवर हियर इज दैट दिस इज समवॉट अवर चेयर फॉर्म। सो यहाँ पे चेयर फॉर्म में इट लुक्स लाइक दिस इन रियलिटी, वेयर दिस पर्टिकुलर कार्बन एटम इज पॉइंटिंग अपवर्ड while this carbon atom is pointing downward. So ये जो downward carbon atoms हैं, ये तीन हमारे downward carbon atoms हैं, so इनके जो hydrogen atoms हैं, ये hydrogen atoms भी down direction में हैं, इनके axial bonds जो है वो तीनों नीचे की तरफ में आ रहे हैं, and similarly जो ऊपर की तरफ में point कर रहे हैं axial bonds, वो हमारे तीन ऊपर की तरफ के axial bonds आते हैं, this is 1, this is 2 and this is 3. तो ये तीन हमारे ऊपर की तरफ के एक्सियल बॉन्ड्स हैं और ये तीन हमारे नीचे की तरफ के एक्सियल बॉन्ड्स हैं। सो दिस इज अवर साइक्लोहेक्सेन कन्फर्मेशन, जिसमें कि हमारा ये कार्बन एटम ऊपर की तरफ में जा रहा है, ये हमारा नीचे की तरफ में आ रहा है। सो दिस इज आवर लेग रेस्ट और ये हमारा हेड रेस्ट है, और ये चार कार्बन एटम्स हमारे एक ही पॉइंट प्लेन में आते हैं। सो दिस इज आवर साइक्लोहेक्सेन कन्फर्मेशन इन्हें चेयर कन्फर्म, साइक्लोहेक्सेन का चेयर कन्फर्मेशन होता है, ये इस तरह से हमें दिखता है साइक्लोहेक्सेन का। लेकिन जब हम इसको देखते हैं न्यूमन प्रोजेक्शंस में, सो व्हेन वी लुक एट न्यूमन प्रोजेक्शन इट विल बी लुकिंग समवॉट लाइक दिस। सो ये अगर हम देखें तो इस तरह से हमको दिखता है न्यूमन प्रोजेक्शन में, जो कि ये हमारा डायरेक्शन होता है। सो ये बॉन्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में आता है, इसी का दूसरा एक हाइड्रोजन अप डायरेक्शन में होगा टॉप योर लेफ्ट साइड में, ये बॉटम साइड में डाउन में, दिस विल बी टिल्टेड अपवर्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ये ऊपर की तरफ में जाएगा, ये दो कार्बन एटम्स हमारे इस तरफ में। सो इट इज ए कम्प्लीटली स्टैगर्ड कन्फर्मेशन एज फार एज दिस टू कार्बन एटम्स आर कंसर्न। सिमिलरली अगर हम इस दो कार्बन एटम्स की तरफ में देखें तो ये दो कार्बन एटम्स भी हमारे स्टैगर्ड कन्फर्मेशन में ही आते हैं। So these two carbon atoms are also in a staggered conformation. So यहाँ पे कोई eclipse conformation नहीं आता। So because of this staggered conformation, इसका जो energy होता है, potential energy होता है, ये potential energy इसका minimum potential energy होता है यहाँ पे। So this is what we have depicted in this particular Newman projection. So Newman projection में ये staggered conformation में होने की वजह से ये इसका एनर्जी जो होता है वो मिनिमम एनर्जी होता है, एंड हेंस इट इज द मोस्ट स्टेबल इन द पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम। देन वी हैव सेकंड कन्फर्मेशन दैट इज बोट कन्फर्मेशन। बोट कन्फर्मेशन में क्या होता है कि जो हमारा
चेयर फॉर्म होता है, चेयर फॉर्म में इस तरह से हमारा था, ये हमारा लेग रेस्ट था, ये हेड रेस्ट था। ये लेग रेस्ट के कार्बन को अगर हम ऊपर की तरफ में लेकर आते हैं, बाकी सारे सेम रख करके इस कार्बन को ऊपर की तरफ में लेके जाएंगे, सो हमें इस तरह से मिल जाता है। दिस इज आवर बोट कंफर्मेशन, दैट इज इफ यू हैव इट से दिस पर्टिकुलर कंफर्मेशन। ये हमारा चेयर कंफर्मेशन था, तो ये चेयर कंफर्मेशन में ये जो कार्बन एटम नीचे की तरफ में जा रहा था हमारा, इस कार्बन एटम को अगर हम ऊपर की तरफ में लेकर आएंगे, जैसे ये कार्बन एटम ऊपर की तरफ में है, सो वैसे ही अगर इसे भी हम ऊपर की तरफ में लेकर जाएंगे तो ये हमारा बोट कंफर्मेशन होगा। सो इफ वी ड्रू इट लाइक दिस, इफ वी मेक इट, दीज आर ऑल सिंगल बॉन्ड्स, सो ये हमारे रोटेटेबल बॉन्ड्स होते हैं। सो ये हमारा हुआ बोट कंफर्मेशन। दिस इज आवर बोट कंफर्मेशन, वेयर ये जो दो कार्बन एटम्स हैं, दिस कार्बन एटम एंड दिस कार्बन एटम, ये दोनों ऊपर की तरफ में है एंड बाकी के ये चार है एक ही प्लेन में। सो दिस इज आवर बोट कंफर्मेशन, सो दिस इज आवर बोट कंफर्मेशन वेयर दिस फोर कार्बन एटम्स आर इन वन सिंगल प्लेन व्हाइल दिस टू कार्बन एटम्स आर अपवर्ड। सो इन दिस केस वी हैव दिस फोर कार्बन, दिस फोर कार्बन एटम्स आर हैविंग फोर हाइड्रोजन्स पॉइंटिंग डाउनवर्ड डायरेक्शन। जो हमारे साइक्लोहेक्सेन का चेयर कंफर्मेशन था, वहां पे हमारे तीन नीचे की तरफ में थे, तीन ऊपर की तरफ में थे, सो थ्री एक्सियल डाउनवर्ड एंड थ्री एक्सियल अपवर्ड थे। यहाँ पे वो नहीं होता है, यहाँ पे ये चार नीचे की तरफ में आते हैं, सो वी कॉल दिस एज बोट एक्सियल बॉन्ड्स। देर आर फोर बोट एक्सियल बॉन्ड्स आर देयर, अ टोटल ऑफ 1, 2, 3 एंड 4। सो फोर बोट एक्सियल बॉन्ड्स हुए हमारे। वैसे ही ये जो बॉन्ड्स हैं, these bonds are called as equatorial, pseudo equatorial type of things are there, so this we call it as a boat equatorial bonds. So these are boat equatorial bonds and these are boat axial bonds. So ye hamare boat equatorial bonds hue aur boat axial bonds hue. Baki ye jo do carbon atoms jo upar ki taraf mein hai, in do carbon atoms mein ye jo do bonds hain, ye bonds jo do hai upar ki taraf mein thode se upar ki taraf mein point kar rahe hain, not exactly upward but tilted upward direction में है, so this we call it as a bow spirit bonds, while ये जो bonds हैं, ये दो जो bonds हैं ऊपर एकदम exactly ऊपर की तरफ में आ रहे हैं, which are striking with each other, these two are called as flagpole bonds, जो boat में flag जहाँ पे हम रखते हैं आगे की तरफ में, so these are positions or these carbon atoms are pointing towards like that, pointed edge, so these two we call it as a flagpole hydrogens. इनके बीच में steric hindrance होता है flagpole bonds में, ये हमने last lecture में भी हमने देखा था. So this is our different bonds for boat conformation. So यहाँ पे ये जो दो bonds होते हैं, these are flagpole hydrogens or they form a flagpole interactions. While these four hydrogen atoms which are pointing downward are boat axial, we call this as boat axial bonds, while ye jo char hydrogens hote hain, these four hydrogens are boat equatorial, these are boat equatorial bonds and these are boat axial bonds. Four यहाँ पे ये हमारे फ्लैगपोल इंटरेक्शंस और फ्लैगपोल पोजीशंस हुए, और ये जो दो बच गए हैं लास्ट वाले, इन दोनों को हम बोलते हैं बो स्पिरिट, दिस आर कॉल्ड एज बो स्पिरिट। ये जो हमारा धनुष का बाण होता है, यहाँ पे इस तरफ से जब हम कमान लगाते हैं और यहाँ पे अगर हमारा तीर हम चलाते हैं, तो ये जो पोजिशन होते हैं, दिस टू पोजिशन वी कॉल इट एज बो स्पिरिट, सो इट इज वेरी मच सिमिलर टू दोज टू पोजिशन, सो वी कॉल दिस एज ए बो स्पिरिट हाइड्रोजन्स। ये हमारे फ्लैगपोल हाइड्रोजन्स हुए, फोर बोट एक्सियल एंड फोर बोट इक्वेटोरियल बॉन्ड्स हुए। सो द बोट कन्फर्मेशन इज डीस्टेबिलाइज बाय टॉर्शनल स्ट्रेन, बिकॉज जब भी हम यहाँ से अगर देखें, तो ये जो बॉन्ड है ये पैरेलल होता है इस पर्टिकुलर बोट एक्सियल से, और ये बोट इक्वेटोरियल और ये बोट इक्वेटोरियल दोनों पैरेलल होते हैं, सो इट इज इन ए एक्लिप्स्ड कन्फर्मेशन, नॉट इन ए स्टैगर्ड कन्फर्मेशन। So boat conformation is destabilized by torsional strain because the hydrogens on the four carbon atoms are in plane and are eclipsed.
सो ये जो चार कार्बन एटम्स होते हैं, ये चार कार्बन एटम्स के जो हाइड्रोजन्स होते हैं, ये चारों एक्लिप्स्ड हाइड्रोजन्स होते हैं, एक्लिप्स्ड कन्फॉर्मेशन में होते हैं. सो दे आर हैविंग टॉर्शनल स्ट्रेन. एडिशनली देयर इज अ स्टेरिक स्ट्रेन बिकॉज ऑफ टू हाइड्रोजन्स एट आइदर एंड ऑफ द बोट, दैट इज दीज टू फ्लैगपोल, द फ्लैगपोल हाइड्रोजन्स, एंड आर फोर्स टू क्लोज टू ईच अदर, एंड दे आर फोर्स क्लोज टू ईच अदर बिकॉज ऑफ दोनों एंड अपने एक तरफ में आने चाहिए. इसकी वजह से उनके जो हाइड्रोजन होते हैं वो दोनों आपस में क्लोज टू ईच अदर होते हैं, दैट इज दीज टू हाइड्रोजन एटम्स. सो दे आर कॉल्ड एज फ्लैगपोल हाइड्रोजन एंड द इंटरेक्शन बिटवीन देम इज कॉल्ड एज फ्लैगपोल इंटरेक्शन. सो बोट फॉर्म इज डिस्टेबिलाइज बिकॉज ऑफ टू रीजन्स. वन इज द एक्लिप्सिंग इंटरेक्शन बिटवीन हाइड्रोजन्स, एंड सेकेंड इज प्रॉक्सिमिटी ऑफ फ्लैगपोल हाइड्रोजन. And the eclipsing interaction causes torsional strain, and flagpole interaction causes steric strain. So we are there is a destabilization of boat form because of torsional strain and steric strains. So boat conformation has opposition strains. The cyclohexane bonds are on the sides are eclipsed, and flagpole interactions जो होता है उनमें जो डिस्टेंस होता है दो फ्लैगपोल हाइड्रोजन्स के बीच में वो होता है 1.84 एंगस्ट्रॉम था, जबकि उनका वैंडरवॉल्स रेडियाई का सम होता है 2.5. जो हमारा साइक्लोहेक्सेन में बॉन्ड का डिस्टेंस था, दो हाइड्रोजन्स का डिस्टेंस था वो 2.3 एंगस्ट्रॉम था, विच वॉज वेरी मच नियर टू 2.5. सो इनके बीच में जो इंट्रैक्शन था, स्टेरिक इंट्रैक्शन था, वो मिनिमम था. लेकिन फ्लैगपोल में जो दो हाइड्रोजन होते हैं इनका डिस्टेंस होता है 1.84, और उनका जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस होना चाहिए वो 2.5 होना चाहिए, जबकि वो 1.84 होता है. सो दीज टू हाइड्रोजन्स आर वेरी क्लोज टू ईच अदर, एंड बिकॉज ऑफ दैट देयर इज अ लॉट ऑफ इंटरेक्शन इज देयर. दैट इंटरेक्शन वी कॉल इट अ फ्लैगपोल इंटरेक्शन और सिंपली फ्लैगपोल इंटरेक्शन. दीज टू स्ट्रेन्स मेक द बोट कन्फॉर्मेशन हाईली स्ट्रेन्ड, एंड इट इज स्ट्रेन्ड अबाउट 7.2 किलो कैलोरीज पर मोल हायर एनर्जी दैन द चेयर कन्फॉर्मेशन. चेयर कन्फॉर्मेशन से बोट का एनर्जी हमारा 7.2 किलो कैलोरीज हायर होता है. देयरफॉर बोट कन्फॉर्मेशन इज लेस स्टेबल देन चेयर कन्फॉर्मेशन. एंड व्हेन वी से विद थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटीज, सो अगर हमारे पास 1000 मॉलिक्यूल्स है साइक्लोहेक्सेन के, तो उस 1000 मॉलिक्यूल्स में 1 or 2 मॉलिक्यूल्स विल बी इन बोट कन्फॉर्मेशन, वाइल द रेस्ट 998 कन्फॉर्मेशन विल बी इन अ चेयर कन्फॉर्मेशन. तो चेयर कन्फर्मेशन हमारा काफी ज्यादा स्टेबिलाइज होता है देन द बोट कन्फर्मेशन. देन वी हैव द न्यूमन प्रोजेक्शंस. इफ वी कंपेयर इट फॉर बोथ कन्फर्मेशन, दैट इज चेयर एंड बोट कन्फर्मेशन, देर आर टोटल 4 कन्फर्मेशन ऑफ साइक्लोहेक्सेन, लेकिन मेजरली 2 होते हैं, चेयर कन्फर्मेशन एंड बोट कन्फर्मेशन. सो चेयर कन्फर्मेशन में जब हम देखते हैं, वेन वी लुक इट फ्रॉम हियर टू साइड्स, दैट इज when we look it through 1-2 carbon atom and 5-4 carbon atom, then we see it something picture like this, that we had just seen it through our conformations also, jo humne abhi just dekha tha. So isme bhi chair conformation mein hamara staggered conformation hota hai, and iski wajah se iska jo energy hota hai wo minimum energy hota hai. And in a boat conformation, when we look it through this 5-4 and 1-2 carbon atoms, जो सेम यहाँ पर हमने देखे थे उसी दो कार्बन सेट के अगर हम देखते हैं, तो these are in eclipsed conformation. So when they are in eclipsed conformation, they are higher in energy than the staggered conformations. The twist boat or the skew boat conformation, that is the third जो conformation है हमारा, वो skew boat conformation. ये हमारा बोट कन्फर्मेशन अगर है, तो ये बोट कन्फर्मेशन को अगर हम थोड़ा सा ऐसे टिल्टेड कर दे, दैट बिकम्स अवर स्क्यू बोट और ट्विस्ट बोट कन्फर्मेशन. तो ये हमारा बोट कन्फर्मेशन है, इसे थोड़ा सा टिल्ट कर दो तो इट बिकम्स अ ट्विस्ट बोट कन्फर्मेशन. सो ट्विस्टिंग होने पर ये हमारा ट्विस्ट बोट कन्फर्मेशन होता है, जिसमें कि जो 3-4 कार्बन एटम्स जो हमारे बोट कन्फर्मेशन में, ये 4 कार्बन एटम्स हमारे एक ही प्लेन में होते हैं. 1, 2, and 4, 5 कार्बन एटम्स यहाँ पे एक ही प्लेन में होते हैं, और ये 3 और 6 ऊपर की तरफ में होते हैं. जबकि ट्विस्ट बोट में क्या होता है कि ये नॉन प्लेनर हो जाते हैं. अगर हम ट्विस्टिंग करते हैं इसको, तो ट्विस्टिंग करने की वजह से ये नॉन प्लेनर हो जाते हैं. इसका फायदा क्या होता है
कि इनका जो फ्लैगपोल इंटरेक्शन होते हैं, जो फ्लैगपोल हाइड्रोजन होते हैं, ये दे गेट इट अवे फ्रॉम इच अदर. जो फ्लैगपोल इंटरेक्शन हमारा इनका जो हो रहा था, ये जो फ्लैगपोल इंटरेक्शन हैं, दीज टू हाइड्रोजन आर फ्लैगपोल हाइड्रोजन, अगर हम इसको ट्विस्ट करते हैं तो दे आर पॉइंटिंग इन डिफरेंट डायरेक्शन और ये दूर चले जाते हैं. और ये दूर चले जाते हैं इसकी वजह से इनका जो एनर्जी होता है वो कम हो जाता है. एंड द एनर्जी इज समवॉट अबाउट 5.5 किलो कैलोरीज पर मोल हायर देन चेयर कन्फर्मेशन, बट इट इज अबाउट 1.7 किलो कैलोरीज लोअर देन बोट कन्फर्मेशन. सो इट इज 1.7 किलो कैलोरीज लेस देन बोट कन्फर्मेशन. सो बोट हमारा हायर एनर्जी का होता है, ट्विस्ट बोट हमारा लोअर एनर्जी होता है. ट्विस्टिंग है बट स्टिल इट इज लोअर बिकॉज कि यहाँ पे फ्लैगपोल इंटरेक्शन कम हो जाता है, इसकी वजह से ये मोर स्टेबल होता है. दिस इज मोर स्टेबल देन बोट कन्फर्मेशन बट इट इज लेस स्टेबल देन चेयर कन्फर्मेशन. देन द फोर्थ वन इज हाफ चेयर. हाफ चेयर में क्या होता है, इफ यू हैव से दिस इज अवर चेयर कन्फर्मेशन. सो ये जो चेयर कन्फर्मेशन है, इस चेयर कन्फर्मेशन को जब हम बोट करते हैं तो इसको हम ऊपर लेकर जाते हैं. ऊपर लेके जाने के समय में एक ऐसा कन्फर्मेशन आता है जिसमें पांचों कार्बन एटम्स सेम प्लेन में होते हैं, एक ही सिर्फ ऊपर की तरफ में होता है, बाकी के चारों कार्बन एटम्स सेम प्लेन में होते हैं. दिस वी कॉल इट एज ए हाफ चेयर कन्फर्मेशन. हाफ चेयर कन्फर्मेशन इज द मोस्ट एनर्जेटिक कन्फर्मेशन. इसका रीजन है कि ये पांच कार्बन एटम्स हमारे एक्लिप्सिंग कन्फर्मेशन में होते हैं. पांच कार्बन एटम्स हमारे एक्लिप्सिंग कन्फर्मेशन में आते हैं और इसकी वजह से इनके जो एक्सियल बॉन्ड्स होते हैं एंड वो काफ़ी क्लोज टुगेदर होते हैं और उसकी वजह से इनके जो बॉन्ड्स होता है दीज आर क्वाइट क्लोज टू ईच अदर एंड बिकॉज ऑफ दैट देयर इज ए हाई स्टेरिक स्ट्रेन एंड टॉर्शनल स्ट्रेन एंड सो इट इज द लीस्ट स्टेबल. So this is about 11 kilocalories less stable than chair form. So chair form is more stable than half chair form by 11 kilocalories per. So this is the least stable conformation of cyclohexane. यहाँ पे ये पांच कार्बन एटम्स हमारे होते हैं वो सेम प्लेन में होते हैं, सिर्फ ये एक कार्बन एटम ऊपर की तरफ में जाता है, बाकी के पांचों सेम प्लेन में आते हैं. सो दिस इज मोर और लेस लाइक अ जो हमारा साइक्लोपेंटेन रिंग है उसमें एक कार्बन और जोड़ दो और प्लेन के पांचों कार्बन एटम सेम एक प्लेन में रखो तो जो कन्फर्मेशन होगा दैट विल बी अवर हाफ चेयर कन्फर्मेशन. स्टेबिलिटी वाइज अगर हम देखें तो चेयर कन्फर्मेशन इज द मोस्ट स्टेबल कन्फर्मेशन देन द ट्विस्ट बोट because chair conformation is about 5.5 kilocalories more stable than twist boat. Twist boat is more stable than boat conformation by an amount of 1.7 kilocalories per mole than twist boat. Half chair is least stable and it is when compared to chair form it is 11 kilocalories per mole less stable than chair form. So this is the most unstable conformation. Chair is the most stable conformation. So this is our most stable conformation or ye hamara least stable conformation. When we have, if you have observed it, hum jab yahan pe chair se board mein ya chair se half chair mein and then board mein agar hum ja rahe the, तो वी कुड डू इट विद जस्ट फ्लिपिंग ऑफ दिस बॉन्ड्स. बॉन्ड्स को हम अगर जस्ट हम कार्बन एटम्स को इधर उधर ऐसे करते हैं तो हमारा ये एक बोट फॉर्म से चेयर फॉर्म में, चेयर फॉर्म से बोट फॉर्म में होता था. सो दिस इज प्रोसेस वी कॉल इट एज ए रिंग फ्लिपिंग. ये जो हमारा रिंग है इस रिंग को हम फ्लिप कर रहे हैं. इसमें क्या होता है कि वी कैन हैव इट, ये हमारा एक चेयर फॉर्म है, इसमें ये कार्बन एटम हमारा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, इसे हम ऊपर की तरफ में लेके जाएंगे तो हमारा ये बोट होगा और जो दूसरा कार्बन हमारा ऊपर की तरफ का है इसको अगर हम नीचे लेकर आएंगे तो नाउ व्हाट वी विल हैव इज वी विल हैव अनदर चेयर कन्फर्मेशन. सो वी विल हैव दिस एज अनदर चेयर कन्फर्मेशन.
सो एक चेयर से हम दूसरे चेयर में जा सकते हैं. लाइक वी हैव इट हियर दिस चेयर, जिसमें ये कार्बन आइटम हमारा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ये ऊपर की तरफ में. अगर हम इसको, ये कार्बन आइटम जो डाउनवर्ड है, इसको ऊपर लेके जाएंगे तो हमें बोट कन्फर्मेशन मिलेगा. फिर बाद में जो हमारा दूसरा ऊपर की तरफ में था ओरिजिनली, उसे अगर हम नीचे की तरफ में लेकर आएंगे तो वो हमारा नीचे हो जाएगा, तो वी विल हैव अ सेकंड चेयर कन्फर्मेशन, सेकंड चेयर फॉर्म, जिसमें जो हमारा ओरिजिनली हेड रेस्ट था वो हमारा यहाँ पे लेग रेस्ट हो गया है, और जो यहाँ पे हमारा लेग रेस्ट है वो हमारा हेड रेस्ट हो गया है यहाँ पर. सो फ्रॉम वन चेयर फॉर्म वी कैन गो टू सेकेंड चेयर फॉर्म वाया बोट फॉर्म. इसमें बीच में आता है हाफ चेयर आता है, एंड वी ऑल्सो हैव ए ट्विस्ट बोट. सो एक चेयर से दूसरे एक चेयर से बोट फॉर्म में जाना हो तो वी विल हैव ए हाफ चेयर देन ट्विस्ट बोट, और उसके बाद में बोट फॉर्म मिलता है. वैसे ही बोट फॉर्म से दूसरे चेयर फॉर्म में जाना हो तो पहले हमारा ट्विस्ट बोट मिलेगा, वी विल हैव ए ट्विस्ट बोट, उसके बाद में हाफ चेयर होगा, एंड देन वी विल गो टू चेयर फॉर्म. सो दिस विल बी कंप्लीट फ्लिपिंग फ्रॉम वन रिंग वन चेयर फॉर्म टू सेकेंड चेयर फॉर्म. अगर हमें जाना है तो इट विल बी ए चेयर टू हाफ चेयर, हाफ चेयर टू ट्विस्ट बोट, देन बोट, अगेन ट्विस्ट बोट, हाफ चेयर, एंड देन चेयर. सो दिस विल बी अवर टोटल प्रोसेस ऑफ वन चेयर फॉर्म टू सेकेंड चेयर फॉर्म. इसे हम बोलते हैं फ्लिपिंग, रिंग फ्लिपिंग. And this ring flipping in a two step, एक chair से boat form में और दूसरा boat form से second chair form में. So this we call it as a ring flipping. लेकिन इसमें ध्यान में रखने की बात है कि एक chair से दूसरे chair में जब हम जाते हैं तो जो carbon नीचे की तरफ थे originally वो यहाँ पे ऊपर की तरफ हो जाते हैं, और जो carbon यहाँ पे ऊपर की तरफ थे वो यहाँ पे नीचे की तरफ में आ जाते हैं. तो जब हम ये करते हैं process, तो ओरिजिनली जो यहाँ पे हमारा हाइड्रोजन एक्सियल था वो यहाँ पे हमारा इक्वेटोरियल हो जाता है. सो दोज बॉन्ड्स इन फर्स्ट चेयर वेयर एक्सियल बॉन्ड्स, इन सेकेंड चेयर फॉर्म दे विल बी इक्वेटोरियल, एंड दोज बॉन्ड्स विच वेयर इक्वेटोरियल इन फर्स्ट चेयर फॉर्म दे विल बी एक्सियल इन द सेकेंड चेयर फॉर्म. सो इक्वेटोरियल और एक्सियल बॉन्ड्स का इंटरचेंज हो जाता है. That is when we are flipping from one chair form to second chair form. So when we are an important conformational change in cyclohexane involves ring flipping. Ring flipping is a two-step process. As a result of ring flip, the up carbons become down carbons and the down carbons become up carbons. Then the axial and equatorial hydrogen atoms are also interconverted during ring flipping. Axial hydrogen atoms become equatorial hydrogen atoms, and equatorial hydrogen atoms becomes axial hydrogen atoms. So this we need to keep it in mind that one axial will be becoming an equatorial in the second chair form, and equatorial will be becoming axial in the second chair form. This is what we can depict it. If these blue colored balls are all axial bonds, ये तीन नीचे की तरफ के, ये तीन ऊपर की तरफ के. सो दीज आर ब्लू जो बॉल्स है हमारे, ये एक्सियल बॉन्ड्स हैं, और ये व्हाइट वाले हमारे इक्वेटोरियल बॉन्ड्स हैं. अगर हम ये चेयर से बोट फॉर्म में जाते हैं तो चेयर से बोट फॉर्म में अगर हम जाते हैं तो ये जो हमारा बॉन्ड था, दिस बॉन्ड विल नाउ बिकम ए फ्लैगपोल, और ये जो कार्बन है इसको हम ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं. सो ये जब ऊपर की तरफ जाएगा तो ये बॉन्ड हमारा, ये हाइड्रोजन इस तरफ में आएगा, सो इट विल बिकम ए फ्लैगपोल. सो दिस विल बी अवर फ्लैगपोल एंड दिस विल बी फ्लैग. यहाँ पे जस्ट इफ यू कैन सी इट, ये हमारा ओरिजिनली एक्सियल था, ब्लू कलर्ड है, और ये हमारा ओरिजिनली इक्वेटोरियल था, वो हमारा यहाँ पे फ्लैग पोल हुआ. वैसे ही अगर ये हम तीन, ये चार कार्बन एटम्स जो एक ही प्लेन में है उसमें अगर हम देखें तो ये हमारे बोट एक्सियल बॉन्ड्स हुए. इसमें दो हमारे ओरिजिनली इक्वेटोरियल थे और दो हमारे ओरिजिनली एक्सियल थे. सो जो हाफ ऑफ द एक्सियल नाउ बिकमिंग half of the boat axial, and the other half which were equatorial now becoming boat axial. वैसे ही boat equatorial में भी है. And when we flip it from here, तो flip में करेंगे तो ये जो carbon atom है इसे हम downward कर जाएंगे. So ये जब down में जाएगा तो ये जो ऊपर वाला है ऊपर की तरफ point कर रहा है,
ये यहाँ पर भी ऊपर की तरफ में पॉइंट करेगा. सो ये कार्बन एटम डाउन में जाएगा तो उसका एक्सियल बॉन्ड भी डाउन में होगा. सो दिस विल बी अवर एक्सियल बॉन्ड. और उसका अगर ये डाउन वाला है तो उसका इक्वेटोरियल अप में होगा. सो दिस विल बी अवर इक्वेटोरियल. सो दोज विच वेयर एक्सियल इन द ओरिजिनल चेयर फॉर्म, यहाँ पे वो सारे इक्वेटोरियल हो गए और जो यहाँ पे इक्वेटोरियल थे वो यहाँ पे एक्सियल हो गए. सो इन रिंग फ्लिपिंग देयर इज अ इंटरचेंज इंटर कन्वर्जन ऑफ इक्वेटोरियल एंड एक्सियल फॉर्म्स. व्हेन वी सी ए पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम फॉर अ रिंग फ्लिपिंग, सो एक चेयर से दूसरे चेयर में जाने के लिए हमें पहले उसे एनर्जी रेज करवानी पड़ेगी. रेज करना है टू हाफ चेयर कन्फर्मेशन. हाफ चेयर में यहाँ पे 11 किलो कैलोरीज पर मोल का एनर्जी हमें बढ़ाना पड़ेगा. देन इट कम्स बैक टू ट्विस्ट वोट. ट्विस्ट वोट इज 5.5 किलो कैलोरीज हायर देन चेयर फॉर्म. देन वी हैव टू अगेन रेज द एनर्जी टू अ बोट फॉर्म. बोट फॉर्म इज अबाउट 7.2 किलो कैलोरीज हायर देन द चेयर फॉर्म. सो ये हमारा एनर्जी जो डिफरेंस है, दिस एनर्जी इज 5.5 किलो कैलोरीज और ये जो हमारा डिफरेंस है, दिस डिफरेंस इज 7.2 किलो कैलोरीज पर एंड दिस डिफरेंस इज अबाउट 11 किलो कैलोरीज पर. सो एक बोट में यहाँ पे आ गए चेयर से, हाफ चेयर, देन ट्विस्ट बोट एंड देन बोट में आए. बोट से फिर अगेन ट्विस्ट बोट, हाफ चेयर एंड देन सेकेंड चेयर. तो यहाँ पे जो हमारा एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस हमारा एनर्जी दिखा रहा है, एक्स एक्सिस जो है हमारा कन्फर्मेशन दिखा रहा है. कन्फर्मेशन मीन्स अगर हमारा ये रिएक्शन हो रहा है तो रिएक्शन यहाँ पे हमारा रिएक्टेंट है, यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट है. सो एक चेयर फॉर्म से हम दूसरे चेयर में जा रहे हैं. सो दिस इज आवर रिएक्टेंट एंड दिस इज आवर प्रोडक्ट. सो ये जो एक्सिस होता है, इस एक्सिस को हम बोलते हैं रिएक्शन कोऑर्डिनेट, बिकॉज दिस इज डिपिक्टिंग आवर प्रोग्रेस ऑफ द रिएक्शन. दिस इज डिपिक्टिंग द प्रोग्रेस ऑफ द रिएक्शन. सो दिस वी कॉल इट एज ए रिएक्शन कोऑर्डिनेट. और ये जो हमारा एनर्जी दिखा रहा है, सो दिस वी कॉल इट एज ए पोटेंशियल एनर्जी और द एनर्जी कोऑर्डिनेट एंड दिस इज आवर रिएक्शन कोऑर्डिनेट. एक्स एक्सिस हमारा यहाँ पे रिएक्शन कोऑर्डिनेट है एंड वाई एक्सिस इज आवर एनर्जी कोऑर्डिनेट. सो दिस इज रिंग फ्लिपिंग पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम व्हेन वी आर फ्लिपिंग फ्रॉम वन चेयर फॉर्म टू अनदर चेयर फॉर्म. रिंग फ्लिपिंग इज एन ऑलवेज हैपनिंग बिकॉज यहाँ पे क्या होता है कि जो एनर्जी रिक्वायरमेंट होता है, इट इज 11 किलो कैलोरीज एनर्जी रिक्वायरमेंट है. इससे ट्विस्ट बोट में जब जाएंगे तो एनर्जी रिलीज होगा. दैट एनर्जी कैन बी यूटिलाइज टू अगेन रेज द फॉर्म टू अगेन हाफ चेयर. सो ओवरऑल जो एनर्जी हमें लगता है वो 11 किलो कैलोरीज का एनर्जी लगता है. दिस 11 किलो कैलोरीज ऑफ एनर्जी इज ईजिली अवेलेबल एट रूम टेम्परेचर एंड बिकॉज ऑफ दैट ये जो प्रोसेस है एक चेयर से दूसरे चेयर में जाने का, ये प्रोसेस हमेशा चालू ही रहता है. ये प्रोसेस हमेशा हमारा चालू रहता है एंड बिकॉज ऑफ दैट एट रूम टेम्परेचर द एवरेज एनर्जी कंटेंट ऑफ साइक्लोहेक्सेन इज मोर देन सफिशियंट टू ओवरकम द स्मॉल बैरियर ऑफ 11 किलो कैलोरीज ऑफ एनर्जी एंड देयर एग्जिस्ट्स अ डायनामिक इक्विलिब्रियम बिटवीन डिफरेंट कन्फर्मेशंस ऑफ साइक्लोहेक्सेन. सो एक चेयर से दूसरे चेयर में ये हमेशा कन्फर्मेशंस का चेंज होते रहता है. दिस विल बी चेयर टू ट्विस्ट बोट, ट्विस्ट बोट टू बोट, बोट टू चेयर. इसके बीच में हमारा हाफ चेयर आता है यहाँ. सो ये एक चेयर से दूसरे चेयर में जो फ्लिपिंग होता है ये इजीली इसका जो एनर्जी चाहिए होता है वो इजीली अवेलेबल होता है रूम टेम्परेचर पे एंड बिकॉज ऑफ दैट दिस इज ऑलवेज हैपनिंग फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म एट रूम टेम्परेचर. सो यहाँ पे हम एक कन्फर्मेशन को आइसोलेट नहीं कर सकते. हम एक चेयर फॉर्म को निकाल के रख नहीं सकते हैं बिकॉज अगर हम निकाल के रखते भी है तो उसके पास इतना एनर्जी होता है कि वो दूसरे चेयर में कन्वर्ट हो जाता है अपने आप से बिकॉज एनवायरनमेंट में उतना एनर्जी होता है. आइदर वी हैव टू लोअर द टेम्परेचर वेरी ड्रास्टिकली, बहुत कम टेम्परेचर पे जाना पड़ेगा तब उसको हम लॉक कर सकते हैं कन्फर्मेशन में, और अदरवाइज हमें उसमें ऐसे सब्स्टिट्यूएंट्स डालने पड़ेंगे जिससे कि वो एक चेयर फॉर्म में लॉक हो जाएगा. So that is what we have it for conformations of cyclohexane. So here we have seen four conformations of cyclohexane: chair form, then we had seen boat form, twist boat form, and half chair form. Isme chair form is the most stable,
half chair is the least stable, and in between we have twist boat and boat form. Twist boat is more stable than boat form. So this four we have seen. Then we have seen ring flipping, how it happens from one chair to another chair, how we can convert it. That process we call it as a ring flipping. And different types of bonds like axial, equatorial in chair form. In boat form we have a twist we have a boat axial, boat equatorial, bowsprit and flat pole hydrogens. So we have four type of bonds in boat form, two types of bonds in chair. So this was what for confirmations of cyclohexanes. Thank you.